इन रसोई में मौजूद चीज़ों से दूर करें खांसी। मौसम बदलने के साथ ही हमें अनेक बीमारियां अपनी गिरफ्त में ले लेती है। खांसी भी उनमें से एक बीमारी है। मौसम बदलते ही हमें खांसी जुकाम आदि की परेशानी होने लगती है। अधिक दिन तक खांसी होना गंभीर समस्या हो सकती है। सर्दियों के मौसम में खांसी जुकाम होना आम बात है। खांसी को दूर करने के लिए बहुत सी एलोपैथी दवाइयाँ उपलब्ध है। आयुर्वेद व होम्योपैथी में भी इसका इलाज उपलब्ध है, किंतु आप ये नहीं जानते होंगे कि आपकी रसोई में काम आने वाली रोजमर्रा की चीजों से भी आप खांसी का इलाज कर सकते हैं। आइए जानते हैं रसोई में काम आने वाली चीजों द्वारा खांसी का इलाज कैसे करें। 1. 3 ऋण 4 लौंग को भून लें व इसका सेवन तुलसी के पत्तों के साथ करें। हर प्रकार की खांसी में राहत मिलेगी। 2 ग्राम पिसी काली मिर्च का चूर्ण और 1.5 से 2 ग्राम मिश्री के चूर्ण को मिला लें। इस चूर्ण को 1-1 ग्राम शहद के साथ चाटें। खांसी में आराम मिलेगा। 3 खजूर, काली मिर्च, पीपली को समान मात्रा में मिलाकर कूट लें व इसका चूर्ण बना लें। अब इस चूर्ण को शहद के साथ मिलाकर दिन में 3-4 बार चाटें। खांसी में बहुत राहत मिलेगी। 4 हल्दी के छोटे टुकड़े को घी में भून लें। रात को सोते समय इस टुकड़े को मुंह में रख कर सोएं। खांसी व कफ से राहत मिलेगी। 5 आंवले को सुखाकर इसका पाउडर बना लें। इसमें समान मात्रा में मिश्री भी मिला लें। प्रातः रोजाना 5-6 ग्राम ताज़ा पानी के साथ इसका सेवन करें। खांसी कुछ ही दिनों में गायब हो जाएगी।